सर्वमंगलमंगल्ये शिवै सर्वार्थसाधके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणी नमोस्तुते नारायणी नमोस्तुते। ओम शलकपुर जी महादेव की जय। देवादिदेव देवेश्वर महादेव की जय। श्रीदीप नारायण भगवान की जय। हिंदू धर्म सम्राट परमहंस स्वामी श्री माधवानंद पुरजी सद्गुरुदेव भगवान की जय। विश्व गुरु महामंडलेश्वर परमहंस स्वामी श्री महेश्वर आनंद पुरजी योगराज की जय। हरिओम। नवरात्रि के इस अष्टम दिवस पर आप सबको नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। As we all know, we are discussing about the beautiful stories of the beautiful divine days of Navratri. And today is the 8th day of Navratri. And today is the holy divine day. And today on the 8th day, we worship Mata Ma Mahagauri. Mahagauri. Mahagauri is the incarnation or is the swarup of Mata Parvati itself. And as we were discussing yesterday, Mata Ma Kalaratri, who is actually the form of Kali, she was one of the most fiercest forms of the Devi. The first 3 days are dedicated to Mata Adishakti. The next 3 days is Mata Lakshmi. And last 3 days is Mata Saraswati. So, to overcome Tamogun, we worship Mata Adishakti in the first 3 days. Then to overcome Rajogun, we go and worship Mata Lakshmi. And the last 3 days, to go in the Sattva, to go higher in our spiritual development, we worship Mata Saraswati. Saraswati is also very important for the students as they are joining us here today. With Saraswati's Kripa, it helps us grow also in the spiritual and in the academic part. So Ma Kalaratri, she was one of the most, everyone was all her bhaktas, all her devotees, everyone was scared from her because of her look, how she looked, her form. It was all black. She was Krishna, not Lord Krishna, but Krishna also means black. So her form was Krishna, Krishnavat. And her tongue was hanging out. She was wearing a mala of skulls, drinking blood of Raktabij. So many of her devotees started being scared of her and everything. And also at that time, when she went back to Lord Shiva and the Kailasha, they are obviously husband and wife, so Lord Shiva made a joke. She said, "You are Kali." That's how she got the name Kali. Kali means black, and Gauri means, or Gauri, it means white. So Mahagauri, immense light and immense, the person who is very white in skin, and also she is very beautiful, very charming, and spreading love and joy in the whole universe is Mata Mahagauri. So how she got it, when Lord Shiva teased her, Kali, and her bhaktas were also very scared of her, from the form, not of her, but of her form. Then she was doing immense tapasya, she went into dhyan and she worshipped Lord Brahmaji. And she asked Brahmaji, when after the tapasya, when Brahmaji came in her form, in his form, to bless or to ask what boon does she want. Then she asked Brahmaji, "O Bhagavan Brahma, please give me my old form back. Please make me again fair in the skin. I want to again, my bhaktas are scared, Lord Shiva is teasing me. So give me my old form back." Then Brahmaji told, "Go to Mansarovar." Mansarovar is under Kailasha, it's at the Indo-China border or in Tibet. It was Tibet before, now it's I think in China. So go to Mansarovar and take a dip and you will become again white. So then Mata Kalaratri, who was the person who is like a guru who removes the darkness and brings us into light. Same way Mata
Kalaratri, she dipped into the Mansarovar in a Krishna form, in a black form, and she came out in such a divine, such a white, bright, shining form that she also is a Devi who removes the darkness and then brings joy and happiness and love and prosperity in her bhaktas' homes. Her form is, as you remember yesterday, I told that Mata Kalaratri's form, her mode of transport was a gardaba, a donkey. And Mata Mahagauri, her is a white bull, Anandi basically. She's wearing all white clothes. Her fairness of the skin is white. She has a trishul, which represents the trident. It represents all three, the past, present, and future. She is the knower of the all three kalas. She knows the past, she knows the future, and she knows the present. And she's blessing her devotees with that. Then a kamal, a lotus, a kamandal, and a blessing hand. That's her form. So the Bija Mantra for Mata Mahagauri is Om Devi Mahagauriyai Namaha. Om Devi Mahagauriyai Namaha. This is the Bija Mantra where she is worshipped when you do her japa. Then she removes the darkness and she resides, like yesterday also Kalaratri, she is the same form. So she resides in the Sastra Chakra, the highest chakra. And that chakra, she removes all the negativity, like Mata Kalaratri removed, killed Rakta Bij, Shumbh and Nishumbh. So when everyone, all the negativity and all the evil shaktis and all the bad things are out, then Mata Mahagauri comes and brings joy and happiness in our lives. So when we worship her with this 8th Ashtami day, worship her with her Bija Mantra, then she brings joy and happiness and love and prosperity and obviously Vidya because Saraswati. Ashtami ke is Pavan Divas par, jaisa aap jante ki Navratri, 9 din hoti, 9 Ratri. Usme aaj kal kya ho gaya ki hum log Navratri kaise manate hain? Garba. आजकल आधुनिकता में क्या हो गया कि सब लोग डांस गरबा खेलेंगे बस, पर उसका आध्यात्मिक तत्व क्या है वो हम सब भूल चुके हैं, या भूले नहीं, जरूरी नहीं कि भूले, पर हमारे स्मरण शक्ति से निकल चुके हैं। आजकल गरबा नाचेंगे, माता का बॉलीवुड सॉन्ग बजाएंगे, वो असलियत नहीं। असली में उसकी माता, आज का दिवस माता महागौरी का है। माता महागौरी का अवतार कैसा है? माता गौरी पार्वती जी का ही स्वरूप है। और जो सप्तमी पर हमने माता महाकालरात्रि, जो काली कहते हैं, उनका रूप था, उनका इसके पीछे ये कथा है कि जो कालरात्रि देवी थी, उनके भक्तजन उनके स्वरूप को देखते हुए बहुत भयभीत हो गए थे। और जब उनका स्वरूप इतना विकराल और इतना रौद्र स्वरूप था कि सब भक्तजन बहुत उनसे भयभीत होने लगे, तो इस डर से कि मेरे भक्तगण बहुत भयभीत हो रहे, टूट रहे, तो उन्होंने घोर तपस्या की ब्रह्मा जी की। और इसमें जब उन्होंने ब्रह्मा जी को प्रसन्न किया, तो ब्रह्मा जी आए और बोले क्या वरदान चाहिए? तो बोले भगवान, इस काले स्वरूप से मुझे, इस कृष्ण स्वरूप से मुझे वापस गौरी का मतलब क्या होता है? श्वेत, तो श्वेत स्वरूप दीजिए मेरे को। तो ब्रह्मा जी ने बोला कि मानसरोवर जो नदी है, वहाँ जाके आप एक डुबकी लगाइए और उसमें आपका काला स्वरूप चला जाएगा और आप वापस श्वेत वस्त्र, श्वेत आम्बर, श्वेत आपका शरीर पूरा श्वेत हो जाएगा। पहले टिबेट होता था, अभी चाइना चला गया, इंडिया चाइना के बॉर्डर पर कैलाश पर्वत के नीचे ही मानसरोवर नदी है, वहाँ उन्होंने डुबकी लगाई तो उनका स्वरूप, जो कालरात्रि का स्वरूप था, काली का स्वरूप था, वो अटके एक मात्रवत करुणामयी वो स्वरूप हो गया कि उनके एक हाथ में त्रिशूल, जो भूत भविष्य और वर्तमान तीनों का स्वरूप है। और जो पहले नवरात्रि के जो पहले 3 दिन होते हैं
वो होते हैं हमारे आदिशक्ति दुर्गा माता के। फिर उसके बाद जो 3 दिन होते हैं वो माता लक्ष्मी के, और जो अगले लास्ट 3 दिन होते हैं वो माता सरस्वती के। हम विद्यार्थियों के लिए सरस्वती का माइंड बहुत रखता ही है। काक चेष्टा बको ध्यानम श्वान निंद्रा तथैव च अल्पहारी गृह त्यागी विद्यार्थी पंच लक्षण। विद्यार्थी के 5 लक्षण क्या होते हैं? काक चेष्टा मतलब जो कौवा होता है उसकी उसकी तरह हमारी धारणा, उसकी तरह हमारा कॉन्सेंट्रेशन उसकी तरह होना चाहिए। काक चेष्टा वको ध्यानम जो बगुला होता है वो एक पांव पे खड़ा रहता है और उसकी निगाहें कहाँ रहती है? नदी के अंदर जो मछली होती है उसको एक पकड़ने के लिए उसकी तरह उसका वको ध्यानम उसकी ध्यान बक की तरह होना चाहिए। काक चेष्टा वको ध्यानम श्वान निंद्रा। श्वान मतलब कुत्ता। कुत्तों की निंद्रा कैसे होती है? कोई भी उसके पास से निकल जाए एकदम से वो उसकी आंखें खुल जाती है, वो जग जाता है। उसकी तरह हमारी निद्रा होनी चाहिए कि पढ़ाई कर नींद आ गई एकदम से उठ के वापस पढ़ाई में लगते हैं, हमारा मन विचलित नहीं होना चाहिए। काक चेष्टा भगो ध्यानम श्वान निद्रा तथैव च अल्पहारी। बढ़िया से खाए पिए पढ़ गए नहीं, कम खाओ अल्पहारी आराम, जितना आपके पेट के लिए चाहिए उतना ही खाओ, ज़्यादा खाने की जरूरत नहीं है। जितने में अपने को संतुष्टता मिल जाती है उतना ही काफ़ी है, उतना खाओ खुश रहो, उससे पढ़ाई के वक्त क्लास में नींद भी नहीं आती, सही है। अल्पहारी गृह त्यागी। अब जैसे आप लोग पढ़ाई के लिए आप गुरुकुल में आए हैं तो आपने घर को छोड़ा नहीं है, पर पढ़ाई के लिए आपने घर बार को बाहरी दुनिया को सबको पीछे छोड़ के आप आश्रम में गुरुकुल में आए, यहाँ रह रहे हैं, यहाँ पठन पाठन अध्ययन कर रहे हैं। तो विद्या की देवी कौन है? माता सरस्वती। तो माता सरस्वती का ही इस 3 दिनों में पूजन अर्चना करनी चाहिए। और ये माता महागौरी का बीज मंत्र है ओम देवी महागौरी नमः। इस बीज मंत्र की जब हम जाप करते हैं हम सबको एक हमारा रूटीन है, जैसे आप लोग सुबह जल्दी जगते हैं नहा धो के फिर अपना पीटी वगैरह, उसमें कहीं ना कहीं आपको हर चीज़ के लिए आप समय निकालना चाहो तो निकाल सकते हो। खेल कूद के लिए आपको समय निकालना है निकाल सकते हो। तो ये है कि आपके मन की धारणा क्या है, अगर आप उस धारणा को नियंत्रण में रखते हुए अगर आप उसको थोड़ा बहुत सुबह ध्यान पूजा पाठ में थोड़ा बहुत लगाओ, उससे आपकी मानसिक शक्ति भी बढ़ेगी और आध्यात्मिक शक्ति भी बढ़ेगी। माता सरस्वती का जो आपके कुल देवता है ग्राम देवता है, अपने गुरु सबसे महत्वपूर्ण कौन होते हैं? हमारे गुरु होते हैं। गुरु कृपा ही केवल शिष्य के आनंद मंगलम। अगर गुरुदेव की कृपा हमारे ऊपर रही सब कुछ आनंद मंगल अपने जीवन। तो गुरुदेव भगवान, अगर आपके गुरु नहीं है तो आपके माता पिता ही गुरु आपके लिए, या आपके जो गुरुजन हैं उनकी आदर करो, उनका सम्मान करो, उनकी बात सुनो। जब गुरु की कृपा आपके ऊपर रहती है तो ऑटोमेटिकली माता सरस्वती की कृपा आपके ऊपर है। तो माता गौरी जब मानसरोवर में गई तो उनका काली स्वरूप गया और नंदी पे आरूढ़ होके श्वेत वस्त्र धारण किए हुए, एक हाथ में त्रिशूल, एक हाथ में कमल, एक हाथ में कमंडल, एक हाथ में आशीर्वाद देते हुए वो बाहर निकली। तो जब हम उनके बीज मंत्र ओम देवी महागौरी नमः का जाप करते हैं तो हमारे घर में, हमारे आंतरिक शरीर में, हमारे आसपास स्वजनों में, सब में उनकी कृपा, उनकी दिव्य दृष्टि हमारे ऊपर बरसती रहती है और हमारे घर में खुशहाली रहती है। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देना चाहता हूँ और कल हम लोग नवमी देवी के बारे में चर्चा करेंगे। With this, I would like to conclude my speech today, and tomorrow we will talk about the 9th Devi, the Katha of the 9th Devi of Mata. Swasti prajabhyam paripalayantam nyayena margena mahinmahisha gau brahmanebhyo shubhamastu nityam loka samasta sukhino bhavantu. ओम शांति शांति शांति। ओम शलकपुर जी महादेव की जय। देवादिदेव देवेश्वर महादेव की जय। श्रीदीप नारायण भगवान की जय। हिंदू धर्म सम्राट परमहंस स्वामी श्री माधवानंद जी सद्गुरुदेव भगवान की जय। विश्व गुरु महामंडलेश्वर परमहंस स्वामी श्री महेश्वरानंद जी विराज की जय। हर नमः पार्वती पतये हर हर महादेव शंभो।